Hello बच्चों, let's read the question. The second heart wall sound dub is associated with closure of. So अभी देखिए हम साउंड ऑफ साउंड ऑफ हार्ट की बात कर रहे हैं. सो हार्ट का हार्ट साउंड अभी इसमें से अगर हार्ट के जो है वो दो प्रकार के साउंड होते हैं. पहला होता है लब, LUBB, और दूसरा होता है डब. ओके. लब में जो है, लब का प्रोड्यूस होता है हार्ट वॉइस जब बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व जब क्लोज होते हैं तब. बाइकस्पिड बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व, कस्पिड वॉल्व जब क्लोज होते हैं तब जो है लब का आवाज आता है. डब का आवाज आता है जब एओर्टा की वॉल्व एओर्टा वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व पल्मोनरी वॉल्व जब क्लोज होता है तब एओर्टा की आवाज आता है. इन दोनों को ही मिला के, पल्मोनरी वॉल्व और एओर्टा वॉल्व को मिला के कहा जाता है सेमी ल्यूनार वॉल्व. सेमी ल्यूनार वॉल्व. ओके, सेमी ल्यूनार वॉल्व कहा जाता है. सो इसकी डायग्राम की मदद से हम देखते हैं. सो ये डायग्राम है. अभी देखिए, ब्लड जब एट्रियम से वेंट्रिकल में आता है, ब्लड जब एट्रियम से वेंट्रिकल में आता है यहाँ से. ओके. यहाँ से ब्लड आता है और राइट वेंट्रिकल से राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में. सो ब्लड बाहर ना जाए, वेंट्रिकल के बाहर फिर से एट्रियम में ना जाए, तो ये दो वॉल दिए हैं हमें. ये देखिए, यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल है. ट्राइकस्पिड इसीलिए बोलते हैं इसे क्योंकि ये वॉल जो है वो तीन भागों से बनी होती है. और बाइकस्पिड या मिटेरियल वॉल इसे इसीलिए बोलते हैं इसे क्योंकि ये दो भागों से बनी होती है. मीन्स जैसे दरवाजा, कभी हम दरवाजा के भी दो ये होते हैं ना, पार्ट्स होते हैं, हम दोनों को खींचते हैं तभी दरवाजा खुलता है, तो वो बाइकस्पिड हुआ. और जब किसी दरवाजे के तीन पार्ट रहे तो वो ट्राइकस्पिड हुआ. सो यहाँ से ब्लड आता है और वापस ना जाए इसलिए जो है वो यहाँ पे वॉल दिए. और जब ये वॉल शट होते हैं, बंद होते हैं, तब हमें लब का आवाज आता है. कुछ लाने जा रहे हो तो इसके बंद होने से जो है वो लब की आवाज आती है. किसकी आवाज आती है? लब की आवाज. सो एक तो देख लिया हमने. फिर अभी डब देखना है. सो अभी यहाँ पे दो, एक पल्मोनरी वॉल्व है और एक एओर्टिक वॉल्व है. सो ये दो वॉल्व जब बंद होते हैं तब हमें डब की आवाज आती है. तब हमें किसकी आवाज आती है? डब की आवाज आती है. जब एओर्टा और पल्मोनरी वॉल्व जब बंद होते हैं तब हमें डब की आवाज आती है. सो इस क्वेश्चन का ये देखिए, ये और लब जो है वो प्राइमरी साउंड है. सबसे पहले लब आता है और फिर बाद में सेकेंडरी जो है वो डब आता है. सो ट्राइकस्पिड जो हो गया वो प्राइमरी साउंड हो गया. सेमिल्यूनर जो है वो सेकेंडरी साउंड हो गया. बाइकस्पिड जो है वो भी प्राइमरी, और बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वॉल्व जो है वो भी प्राइमरी साउंड के लिए रिस्पॉन्सिबल है. सो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा ऑप्शन बी, सेमिल्यूनर वॉल्व, जिसके अंदर आते हैं पल्मोनरी एंड एओर्टिक वॉल्व. ऑप्शन बी. आई होप यू अंडरस्टैंड द एक्सप्लेनेशन. ऑल द बेस्ट.